हेलो मैम। हेलो। मेरा बच्चा 3 साल का है और उसको सर्दी जुकाम फीवर तीनों चीजें हो रखी हैं। क्या मैं इस दौरान इसको मिल्क दे सकता हूँ, बिल्कुल बनाना दे सकता हूँ, बिल्कुल कर्ड्स दे सकता हूँ, बिल्कुल राइस दे सकता हूँ? बिल्कुल। दोस्तों, खांसी जुकाम बुखार काफी फैला हुआ है। ऐसे में दूध, दही, केला या चावल ये चीजें बलगम नहीं बनाते हैं, कफ नहीं बनाते हैं, दिए जा सकते हैं। तो इनकी कोई मनाही नहीं है। अपने बच्चों का ध्यान रखें। तभी दोस्तों, बाय बाय।